क्या बोलूँ फिर से? वही अभी जो दिया ना स्टेटमेंट फिर से। मेरा नाम मोहम्मद गयासुद्दीन सिद्दीकी है। मैं जफर रोड याकूबपुरे पे रहता हूँ। घर में सिलेंडर लगा हुआ था, उसका रेगुलेटर निकालते ही गैस झटके से लीकेज होना शुरू हो गई। उसके साथ ढक्कन पत्थर भी उड़ गया। वैसे ही बच्चे हमारे नाक एक पकड़ लिए, नीचे से एक पकड़ के लाके यहाँ डिवाइडर के पास रख दिए। उसके बाद रेन बाज़ार को इन्फॉर्म करे, वो लोग आके मैनेज करें। ये किधर है आपका मकान? मकान किधर है? याकूबपुरा जफर रोड, यही मकान है।